الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقال الإمام الحسين عليه الصلاة والسلام إني لم أخرج أشرا ولا بترا ولا مفسدا ولا ظالما إنما خرجت لطلب إصلاح في أمة جدي رسول الله أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي علي بن أبي طالب صلوات الله صلى الله عليه وسلم خداوند تبارک و تعالی کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے کہ اس نے ہمیں ان لوگوں میں سے قرار دیا کہ جو دین حاصل کرتے ہیں اجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ادا کرے. لہذا ہمارے پاس جو دین ہے وہ دین ہے کہ جس کی ہم نے اجرت ادا کی ہے, اور دیندار وہی ہے کہ جس کے پاس دین اجرت ادا کرنے کے بعد پہنچا ہو. ایک عام تصور کہ جو بعض دفعہ مومنین کے درمیان بھی پایا جاتا ہے, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بعض دفعہ بعض نظریات غلط نہیں ہوتے لیکن ان کو تھوڑا صحیح کرنا پڑتا ہے. ایک عام تصور اس آئے مودت کے ضمن میں مومنین کے ذہنوں میں یہ ہے کہ اہل بیت اجر رسالت ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. بعض لوگ کہہ جاتے ہیں اہل بیت اجر رسالت ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہمارے اور اہل بیت کے درمیان جو تعلق ہے, اگر وہ تعلق محبت کا ہے تو ہماری جانب سے یہ تعلق رسول اللہ کی رسالت کی اجرت ہے. ہماری جانب سے یہ تعلق رسول اللہ کی رسالت کی اجرت ہے. اب آپ تصور کریں کہ جن کی مودت رسالت کی اجرت ہے تو خود ان کا مقام کیا ہوگا. البتہ اس جانب توجہ رہے, کبھی بھی کسی بھی نبی نے کبھی بھی کچھ اپنی امت سے نہیں مانگا. وجہ یہ تھی کہ امت کے پاس دینے کو تھا کچھ نہیں. کبھی بھی کسی بھی نبی نے اپنی رسالت کے عوض کچھ بھی نہیں مانگا, کیونکہ رسالت اتنی بلند چیز ہے کہ اس کا عوض کچھ ہو ہی نہیں سکتا, کچھ نہیں ہو سکتا. لہذا ہر نبی نے یہ کہا کہ ہم تم سے کچھ نہیں مانگتے. کس چیز کے عوض؟ اپنی زحمتوں اور رسالت کی اجرت تم سے کچھ نہیں مانگتے, کیونکہ تم دے ہی نہیں سکتے. اگر رسالت کی اجرت مانگی تو صرف اور صرف اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو درجے میں کم تھے انہوں نے نہیں مانگی, جو درجے میں بلند تھے انہوں نے رسالت کی اجرت مانگی. تو جواب یہ ہے کہ اس وجہ سے مانگی کہ ان کی امت کے لیے اس اجرت کو ادا کرنا ممکن تھا, ان امتوں کے لیے ممکن نہیں تھا. ان کے پاس کوئی چانس ہی نہیں تھا کہ ان کی رسالت کی اجرت کو ادا کرتے. اور ہمارے لیے یہ ممکن ایسے ہوا
कि अल्लाह ने अपने हबीब को ऐसी आल दी कि जिनकी मवद्दत हबीब की रिसालत की उजरत करार पाई। अब किसी नबी की आल ऐसी थी ही नहीं कि उनसे मोहब्बत की जाती तो उनकी रिसालत की उजरत बनती। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब इस जाने तवज्जो रहे कि आलम इस्लाम में जो हमने तशय्यो की डेफिनेशन के जिम्मे में गुफ्तगू की और बाद में भी गुफ्तगू की, एक आम तौर पर जो डिबेट रहती है वो रहती है असाब और अहले बैत। तो बहुत हमने बहुत वाजे बात की और ये फकत हमारा नजरिया नहीं है, तमाम मुसलमानों का नजरिया है कि अहले बैत का मुकायसा किसी से भी नहीं है। अहले बैत बुलंद है, उनका मकाम बहुत ज्यादा है। कि दो दिन पहले या तीन दिन पहले हमने तवज्जो दिलाई कि अहले बैत की फजीलत के लिए हर मुसलमान पर लाजिम है कि दिक्कत करें कि नमाज में जब अशरफुल अंबिया पर सलवात भेजी जाती है तो उनके साथ साथ किस पर भेजी जाती है। किस पर सलवात भेजी जाती है। और फिर हमने कहा कि इस जानिब भी तवज्जो देनी चाहिए हर मुसलमान को कि जिन पर सलवात भेजे नमाज नहीं हो सकती, क्या इस उम्मत ने नमाज के मसाइल या दीगर फिकी मसाइल उन अहले बैत से लिए। तो जवाब मिलता है नहीं। फिर ये कहा जाता है कि हम अहले बैत को मानते हैं, तो कहा जाएगा कि अहले बैत को मानते हैं, अभी वही मानना हो गया यदि फजाइल के कायल हैं। फजाइल के कायल हैं, बड़ी अच्छी बात है। फजाइल के कायल होने से मसला हल नहीं होता, याद रखिए। खाली फजाइल के कायल होने से मसला नहीं हल होता, उनसे तमस्सुक करना है, उन्हें वो मानना है कि जो अल्लाह ने हुक्म दिया है। लिहाजा अब अगर कोई कहे कि हम अहले बैत को मानते हैं, बड़ी अच्छी बात है, सवाल किया जाएगा क्या अहले बैत को अपनी फिकी और अमली जिंदगी में एक आम रावी जितनी भी अहमियत दी। ये क्या वजह है कि फिक उनके शागिर्दों से ली जा रही है और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से नहीं ली जा रही। ये क्या जुल्म है, फिर कौन से फजाइल अहले बैत। और अहले बैत की फजीलत के लिए इतना काफी है कि इनकी रिसालत, इनकी मवद्दत रिसालत की उजरत है। बाकी किसी भी मुसलमान की मवद्दत और मोहब्बत रिसालत की उजरत नहीं है। ये बिल्कुल एक दो टोक साफ बात है, ना ये मनाजरा है ना ये तअस्सुब है। अहले बैत वो हैं कि जिनकी मबद्दत रिसालत की उजरत है, लेकिन अहले बैत के अलावा कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसकी मबद्दत, जिसकी मोहब्बत और मबद्दत के जिससे ताल्लुक रिसालत की उजरत हो। तो ये खुदावंद तबारक व तआला ने अहले बैत को बुलंद मकाम अता फरमाया, लेकिन अफसोस ये कि जो कुरान पढ़ते हैं तदब्बुर नहीं करते। कुरान इसलिए आया है कि ये देखें कि अल्लाह किन से तमस्सुक चाहता है। लेकिन तारीख इस्लाम गवाह है कि कुरान पढ़ा गया, हत्ता मसायब करबला में भी इस ज़मन में गुफ्तगू होती है कि जब यह काफिला अहले बैत अलैहिस्सलाम के असीरों का दमिश पहुंचा तो एक शख्स ने कहा कि खुदावंद तबारक व तआला का शुक्र है कि उसने तुम लोगों को रुसवा किया और अमीरुल मोमिनीन यजीद को कामयाबी अदा की। जिस पे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने एक सवाल किया, क्या तुमने कुरान पढ़ा है। तो शख्स ने कहा कि हाँ। अब याद रखें कि आइम्मा अलैहिस्सलाम का तरीका यह था लोगों के मसाइल को क्लियर करना। यह हमने कल भी तवज्जो दिलाई, कल हमने फकत यहां तवज्जो दिलाई कि खुद वहाबियों में बाज नासबी हैं, वो अंजसो मिनल कल्ब, तो जो भी नासबी है कुत्ते से ज्यादा नजस है। लेकिन बाज जो है वो नासबी नहीं है, अहले बैत का एहतराम करते हैं, दुश्मन नहीं है कम से कम। तो ये दोनों अकसाम अलग अलग हैं, याद रखें। तो एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो आशना नहीं है, और हमारा कमाल यह है कि हम आशना कराना भी नहीं चाहते। टेलीग्राफिकल गुफ्तगू खास स्टाइल,
ऐसा स्टाइल कि जो पैगाम पहुंचने में माने रुकावट बना हुआ है। तो याद रखें, बहुत बड़ी तादाद दुनिया में आज भी ऐसी है, बल्कि हमारे एक मौजू अकायद में बयान होता है अदालत में, और बहुत सारे लोग उस मामले में कंफ्यूज होते हैं, लेकिन हम उसे भी जरूरत से डिस्कस करते हैं। आपके ख्याल में क्या हर काफिर जहन्नम में जाएगा? हमारी इस वाली बात पे तो बाज़ लोग चौंक जाते हैं कि शायद मौलाना बहुत ब्रॉड माइंडेड है। नहीं, हम ब्रॉड माइंडेड नहीं है, अल्लाह की अदालत ही यही है। ये हमारे अदालत में डिस्कस होता है कि आपके ख्याल में हर काफिर जहन्नम में जाएगा? वो हिमालय की पहाड़ पे, वो तिब्बत में एक 18-20 साल की लड़की जो मर गई, अल्लाह सुभानहू व तआला उसे जहन्नम में डालेगा? वो लोग के जो जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के घर का मुहासरा करते हैं, और वो लड़का जो उनको जहालत की वजह से मानता है, इन दोनों को खुदावंद तबारक व तआला एक जगह रखेगा? यानी एक 18-20 साल की लड़की जिसको कुछ पता ही नहीं है, और वो मुहासरा करने वालों का अगर एहतराम करे, तो अल्लाह सुबहानहू व तआला की क्या अदालत यह है कि इन दोनों को एक जगह रखेगा? ऐसा नहीं है कतन। असल चीज यह है कि रोजे जजा हिसाब यह होगा कि हुज्जत तमाम हुई थी या नहीं हुई थी, और हुज्जत तमाम करने का काम अंबिया का है, आइम्मा का है, और बाद में उलमा का है कि मैसेज पहुंचाएं जिसमें जितनी ताकत है, मैसेज पहुंचाएं जिसमें जितनी ताकत है। अब लिहाजा रोजे जजा क्या हिसाब किताब होगा, यह तो खुद ही बेहतर जाने, बड़ा सख्त हिसाब किताब है, किसका कितना आईक्यू है, किसकी कितनी मालूमात है, किसके कैसे हालात थे, किसके कैसे वाकयात थे। हर आदमी का हिसाब किताब हालात और वाकयात के हिसाब से। लिहाजा वो लोग के जिन तक हक नहीं पहुंचा, हुज्जत तमाम नहीं हुई, उन्हें कहा जाता है इस्तलाहन मुस्तज़फ। ऐसे अफराद के जो ज़ईफ थे, उन तक पैगाम नहीं पहुंचा, उनके लिए क्या है, वो एक अलग बिल्कुल मामला है कि क़यामत में भी उनके लिए एक इम्तिहान किसी कैफियत है, और कुछ के लिए क्या है आराफ, क्या हर काफिर जो है जहन्नम में डाल देगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यानी फिरौन और नमरूद और शद्दाद को, और एक 17-18 साल के एक ऐसे फर्द को के जो इस्लाम को नहीं जानता, अल्लाह इन सबको जहन्नम में डाल देगा। माज़ल्ला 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 माज़ल्ला, ऐसा नहीं है। बस बिल्कुल इसी तरह बहुत सारे अफराद ऐसे हैं जो मजहब हक अहले बैत के खिलाफ हैं, लेकिन वो खिलाफ इस वजह से हैं कि उनके उलमा हमारी जानिब से उन्हें बदजन कर रहे हैं, और हम अपनी जानिब से कुछ बता ही नहीं रहे। अगर उनके घरों में आवाज जाती है तो वो ऐसी नाकिस जाती है कि क्लियर ही नहीं होती बात के बोल क्या रहे हैं ये लोग, चाहते क्या है ये बोलना, हदफ इनका क्या है बोलने का, टेलीग्राफिकल गुफ्तगू, इधर की बात इधर की बात, फकत क्या कीजिए मजमा खुश हो गया। नतीजा क्या है, यकीन जाने एक बहुत बड़ी तादाद अगर मजहब हक अहले बैत को जान ले तो दुश्मनी कम हो जाए। बस एक जानिब से हमारे दुश्मन कंफ्यूज कर रहे हैं, दूसरी जानिब से खुद हम या कंफ्यूज कर रहे हैं या उनके कंफ्यूजन को दूर ही नहीं कर रहे। तो मामला हिसाब किताब का बिलाशक सख्त है। तो अब यहां पर इस बात को वाजे कर दें कि गो के बाद मौजूदात बिलाशक बहुत साफ हैं और इतने साफ होने चाहिए, लेकिन किसी की दिलाजारी उसमें हदफ नहीं है, ना किसी की हम तोहीन कर रहे हैं। तो असहाब और अहले बैत का किसी कसम का कोई मुकायसा नहीं है, असहाब और अहले बैत का कोई मुकायसा नहीं। अब एक बहुत बड़ी तादाद है जो अहले बैत से आशना ही नहीं है। हमारी जिम्मेदारी है उन्हें अहले बैत अलैहिस्सलाम की जानिब दावत दें। अब हमने फारसी मजलिस में भी इस जानिब तवज्जो दिलाई थी, मखसूसन इसलिए कि फारसी समझने वाले जो लड़के लड़कियां हैं इस शोबे में काम करें। अब दोबारा हम इसको डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि ये पैगाम जरूरी है। फर्ज करें कि हमें अहले बैत की जानिब दावत देनी है एक अहले सुन्नत को, तो क्या उससे ये कह सकते हैं कि आप मौला अमीरुल मोमिनीन के फजाइल को माने या आइम्मा के फजाइल को माने, और ये फजाइल लिखे हुए हैं किसमें, उसूल काफी में? सही है ये? कतन सही नहीं है। उसूल काफी से कहेगा हमारा क्या ताल्लुक? क्या एक ईसाई से कहा जा सकता है कि फजाइल आइम्मा को मानो क्योंकि लिखा हुआ है उसूल काफी में और किसमें, सही बुखारी में? ईसाई को आप क्या कह रहे हैं कि उसूल काफी में लिखा हुआ सही बुखारी में?
आप अहले सुन्नत से कहें सही बुखारी में लिखा है, शिया को कहें कि काफी में भी लिखा है सही बुखारी में भी लिखा है, उसके लिए इन दोनों से फजाइल आ सकते हैं, लेकिन हाँ सही बुखारी से मसाइल नहीं हम ले सकते, मुखालिफ किताबों से फजाइल ले सकते हैं ताईद के लिए। अब अगर ईसाई से डिस्कस करना चाहें तो किसमें से बयान करेंगे, जिन किताबों को वो मानते हैं, चाहे वो ओल्ड टेस्टामेंट हो चाहे वो न्यू हो, चाहे वो इसके अलावा बाज और किताबें हो तालमूद वगैरह, या वो और बाज किताबें के जो उनके लिए जो है गैर रस्मी अपोक्रिफा बिल्कुल अलग है, वो उसमें से आप उसमें इस्तदलाल कर लें। लेकिन अगर जरूरत पड़े किसी ऐसे फर्द को दावत देने की जो ना मुसलमान है ना हिंदू है ना इधर का है ना उधर का है, उसे कैसे आप दावत देंगे? एक आपका प्रोफेसर कि जो फर्ज करें कि बिल्कुल ही जो है वो बेदीन किस्म का है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात हो तो दो बातें उनको भी सुना देता है, हजरत नूह की बात हो तो चार बातें उन्हें भी सुना देता है, हिंदुओं की बात हो तो छह बातें उन्हें भी सुना देता है, मुसलमानों की बात हो तो उन्हें भी कह देता है, यहूदियों की बात हो तो वहां भी नस निकालता है, ईसाइयों की बात हो तो वहां भी उनको जो है वो बर्बाद कर देता है। क्या ऐसे अफराद को आइम्मा अलैहिस्सलाम की जानिब दावत देनी है? तो हमारे यहाँ तो सिंपल एक रविश है। अब यहां सवाल किया जाए, क्या ऐसे अफराद को आप ये कहेंगे कि गदीर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह किया, फायदा होगा गदीर का उसको डिस्कस करने का? उससे गदीर अहम तरीन चीज है इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए, गदीर का ताल्लुक, गदीर का इस्तदलाल नॉन मुस्लिम से नहीं कर सकते हम, मुबाहला अहम तरीन मौजू है इस्लाम में मुसलमानों के लिए, मुबाहला को आप किसी मसीह से डिस्कस नहीं कर सकते। आप चाहेंगे बाइबल से डिस्कस करके तो मैं नहीं मानता इसको, क्या ऐसे अफराद को बिल्कुल छोड़ दिया जाए? कोई राह है? कोई राह है? तो यहां पर जवाब है, ऐसे को भी दावत देना है। एक रिवायत जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से भी नकल हुई और इमाम रजा अलैहिस्सलाम से भी नकल हुई, फरमाते हैं लौ अलमन नास महासना कलाम रत्तबऊना, अगर लोगों को हमारे कलाम की खूबसूरती और खसूसियत का अंदाजा हो जाए तो वो जरूर हमारी इताअत करेंगे। कौन लोग? नास से मुराद मुसलमान नहीं है फकत, या मुसलमानों में खसूसन शिया नहीं है, इंसान जो भी इंसान है उसके सामने एक अच्छी बात लेके जाए अहले बैत अलैहिस्सलाम की, जो भी इंसान है उसके सामने अहले बैत का पैगाम ले जाए। लेकिन कैसे जाएगा वो अहले बैत का पैगाम, ये देखना होगा कि ये किस नजरिए का है, किस मकतब का है, किस मजहब का है, इसके नजदीक कौन सी चीज अहम है, आया ये उसूल काफी को मानता है या सही बुखारी को मानता है या ओल्ड टेस्टामेंट को मानता है या जो है वो न्यू को मानता है या ओल्ड में जो है वो इनको मानता है कि जो बाइबल में है, या वो फकत अपनी तौरा को मानता है, या ये हिंदू है जो किसी को भी नहीं मानता, तो क्या उसमें से कोई गुफ्तगू हो सकती है? ये देखना होगा वो किस किस्म का आदमी है। अब यहां पे मुमकिन हो गया हमें क्या जरूरत पड़ी इनको बुलाने की? तो यहां पे जवाब दिया जाएगा ना, आइम्मा अलैहिस्सलाम किसके लिए आए? इंसानों के लिए। हमारा फख्र यह है कि हम अहले बैत से वाबस्ता हैं, लेकिन अहले बैत हमारे नहीं है, याद रखें वो तमाम इंसानों के लिए है। हमारी खुशकिस्मती है कि हम उनसे वाबस्ता हैं, लेकिन आए वो किसके लिए? इंसानों के लिए। अब हमें दावत देनी है बास और बहुत सारे मौजूआत हैं उनके जरिए से कि ये अहले बैत हैं, ये अहले बैत हैं, ये पैगाम है आइम्मा का। जब हमने फारसी मजलिस में मिसाल दी, क्या वाकयन मोमिनीन इस अक्ल और शऊर के मकाम पर पहुंचे हैं कि अगर उनसे कहा जाए कि एक हम सेमिनार रख रहे हैं एनिमल राइट्स के ऊपर कि जिसमें डिस्कस किया जाएगा आइम्मा अलैहिस्सलाम जानवरों के हुकूक के बारे में क्या फरमाते हैं, ए मोमिनीन आइए और इसमें शिरकत कीजिए, एक बड़े होटल में या बड़ी जगह पर या बड़े बैंक्वेट हॉल में इसको करेंगे, इसमें ईसाइयों को और यहूदियों को और हिंदुओं को बुद्धिस्ट को और जैन को बुलाएंगे, कन्फ्यूशियस को बुलाएंगे, उनके क्या करना है हुकूक जानवर? मौलाना आपके जानवर तो नहीं हो गए कि आप एनिमल राइट्स की बात कर रहे हैं? यहाँ कहा जाएगा तुम नहीं समझे आइम्मा को भी,
मौला अमीरुल मोमिनीन की फजीलतों में से एक फजीलत है कि जिसको हम सुन के गुजर जाते हैं, फकत समझते हैं मसाइब का मौजू है, मसाइब का मौजू नहीं है। इमामुल मुत्तकीन, यासूबुद्दीन, सिद्दीक अकबर, फारूक हाजल उम्मत, अमीरुल मोमिनीन के जब जरबत लगी और जिस्म में जहर फैल चुका है, आखिरी वक्त है, तो एक जानब पैगाम दे रहे हैं कि कैदी के साथ कैसे डीलिंग होती है। मसला सादा सा नहीं है कि उम्मे कुलसूम क्या तुम्हें नहीं मालूम कि मैं रोटी के साथ एक चीज इस्तेमाल करता हूं, और जब उन्होंने दूध हटा, जब उन्होंने नमक हटाना चाहा तो आपने फरमाया कि नहीं, दूध इब्ने मुलजिम को दे दो, नमक मुझे दो, क्योंकि सादा मौजू है। इससे ज्यादा एक और अहम मौजू, ये तो कसरत से नकल हुआ कि आखिर वसीयतों में से मौला अमीरुल मोमिनीन की वसीयत क्या थी, वो वसीयत थी बत्तखों के बारे में। इमाम वक्त मासूम वसी नबी के पास एक मौजू बत्तखों का है, कहा जाएगा हां ये इमाम कायनात के हैं। ये इमाम फकत इसलिए नहीं है कि दुआ कुनूत में ये पढ़ो और ये ऐसे करो और ये ऐसे करो, ये इमाम है इस जमीन के लिए। लिहाजा क्या फरमाते हैं, अगर इन बत्तखों को रख सको तो रखना, हिफाजत कर सको तो करना, वइल्ला छोड़ दो या दे दो किसी को। हमारे यहां फिकी हुक्म क्या है, आपको ताज्जुब होगा कि अगर आपके पास जानवर है, चाहे वो मछली एक्वेरियम में हो, उसको जानबूझ के हलाकत में डालना सही नहीं है। आपको ये ना करे कि हमारी बात पे जाके जो बोर्ची खाने में स्प्रे ना करे कि मौलाना ने कहा जानवर ना मारो, तुम कॉकरोच नहीं मार रहे ना, मूजी जानवर जो अजियत करने वाले जो भी हैं उनको मारो, उनको मार सकते हैं, नुकसान दे खतरनाक जो भी है। लेकिन अगर किसी के घर में बिल्ली या कुत्ता है, अब कुत्ते के कोई हमारी बात से कोई ना निकाल ले कि जी मौलाना कह रहे हैं पालो, मुराद ये कि अगर है तो अगर वो इस हद तक करीब है कि निजासत का सबब नमाज नहीं हो सकती, फिर तो जायज ही नहीं है रखना। लेकिन रखवाली वगैरह के लिए है तो अलग मौजू है। तो हमारे यहां फिक, ये फिक्र अहले बैत अगर दुनिया के सामने ऐसे पेश की जाए, फिक्र अहले बैत में जो जानवर आपने पाला है उसके लिए हुक्म है कि ये वाजिब नफका है, इसका नफका आप पर वाजिब है। क्यों पाला इसको, दाना नहीं दे सकते क्यों पाला इसको, खाना नहीं दे सकते क्यों पाला इसको, और इसे हलाकत से बचाना है आपको, यह आपकी किफालत में। मिसाल के तौर पे सर्दी में आप अपनी घर की बिल्ली को बाहर छोड़ दें ना, लेकिन हाँ सारी जंगली बिल्लियों को घर में बुला लें यह भी नहीं, उनको आदत है बाहर रहने की। यहां से कहा जाएगा इस बिल्ली को आप किसी सेफ जगह पर छोड़ के आए। अब आप तसव्वुर करें क्या मौला अमीरुल मोमिनीन के इस तरह से फजाइल दुनिया तक पहुंचे, अगर ये फजाइल पहुंचे बाज़ दफा लोगों तक, तो लोग कहेंगे वाकन आपके इमाम के जब उनके जिस्म में जहर फैल चुका था, जरबत लग चुकी थी, उनके बहुत सारे अहम मसाइल थे, उनमें से एक अहम मसला जानवरों का था, कहा जाएगा हां वो इमाम थे पूरी कायनात के लिए। वो फकत इमाम इसलिए नहीं थे कि चंद हलाल और हराम बताएं, बल्कि चंद हलाल और हराम में ये खुद एक मौजू था कि जो जानवर आपकी किफालत में है, जो जानवर आपके कंट्रोल में है, जो जानवर आपके अख्तियार में है, तो उसको कैसे रखना है। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब अगर किसी के पास आप ये पैगाम लेके जाएं तो वो कहेगा वाकई इतनी अच्छी बात है, आपके आइम्मा जो है वो ये भी ऐसी बात भी करते थे। हमें नहीं तसव्वुर के एक शख्स के जो इमाम हो, मासूम हो, नबी का जानशीन हो, उस जमाने में हाकिम भी हो, और जिस्म में जहर पूरा फैल चुका हो, सर पे जरबत लग चुकी हो, कभी गशी आती हो, कभी आंख खुलती हो, और उस वक्त ये मौजू डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन आपको ताज्जुब होगा, बहुत बड़ी तादाद हमारे मोमिनीन में इस किस्म के मौजूआत को आइम्मा की फजीलत ही नहीं समझती, जबकि वाकई फजाइल में से एक फजीलत है। और ऐसे बहुत सारे मौजूआत हैं जिनके जरिए से अट्रैक्ट किया जाएगा लोगों को आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम की जानिब। मौला अमीरुल मोमिनीन का एक कौल है नहजुल बलागा में, वाकई उससे बेहतर कोई एक हुर्रियत का पैगाम
और अदल व इंसाफ का मंजर नजर नहीं आता। और उससे पहले अगर आपको चंद मिसालें दें तो बहुत क्लियर हो जाएगा। अगर आप एक मुकाबला रखते हैं अशआर का, अगर आप एक मुकाबला रखते हैं अशआर का, जैसे हमारे यहां और मिसाल दें, स्कूल कॉलेज में बार दफा कहा जाता है कि जो मैथमेटिक्स के मार्क्स हैं वो मिलेंगे किससे, अगर सही फार्मूला है, राइटिंग वाइटिंग काउंट नहीं करेंगे, हम फोर ऐसे बनाया, कैसे बनाया, टू ऐसे बनाया, खूबसूरत बनाया, पूरे पूरे मार्क्स दे देंगे। लेकिन अगर कोई ऐलान करता है कि नहीं, उसके फार्मूले के भी हैं, सही आंसर के भी हैं और राइटिंग के भी हैं, तो ये गलत बात होगी, राइटिंग ही कटेंगे। लेकिन अगर कोई ऐलान करता है कि खाली है कि नहीं, सही जवाब हो, बस फार्मूला वही होना चाहिए जो आपको बताया था, तो यहां पर राइटिंग का हिसाब नहीं होगा। एक और मिसाल, आपसे कोई एक मुकाबला रखा जाता है यहीं पे इंग्लिश लिटरेचर में कि दो सफे में कोई मजमून लेके आए कोई भी। अब अगर कोई मजमून लेके आया अल्लाह के बारे में तो आप उसको फर्स्ट प्राइज देंगे, कहा जाएगा नहीं, यह मौजू की बात नहीं हुई थी, हमने तो कहा था इंग्लिश में एक अच्छा शाहकार लेके आओ, हमने मौजू को नहीं कहा था अच्छा शाहकार लाओ, हमने उर्दू में कहा था एक नजर अच्छी सी लिख के लाओ, ये नहीं कहा था कि अल्लाह रसूल या आइम्मा के बारे में होगी तो हम फर्ज देंगे प्राइज, ना, मौजू अच्छा हो। फर्ज करें कि एक शख्स इंग्लिश या उर्दू में लिख के आया, एक चीज लाया और वो अल्लाह और रसूल और आइम्मा और इस्लाम और मुस्लिमीन और हाय वेला और वाय वेला, बड़ा अच्छा वो मौजू था, लेकिन वो लिटरेचर में कोई उसकी अहमियत नहीं थी, क्या उसको इनाम देना चाहिए? उर्दू में एक आदमी लिख के लाया और वो सारी बातें हमारे खिलाफ थी, यानी हम प्रिंसिपल हैं, उसने हमारा मजाक बनाया है, लेकिन बेहतरीन गुफ्तगु है, बेहतरीन नसर, आदिल आदमी और सही माना में आदमी वो होगा कि जो इन सारे मौजूदात में से प्रिंसिपल साहब ऐसे उठाएं, टीचर साहब ऐसे उठाएं, कहें उसके बाद कहें कि ये लड़का जिसने मेरा मजाक बनाया है इसकी नसर वाकन कमाल की है, कहा जाएगा वाकई ये आदिल आदमी है, क्योंकि मुकाबला किस चीज का था कि उर्दू में कौन अच्छी इंशा लिखता है, मतलब मुकाबला ये था इंग्लिश लिटरेचर में कौन अच्छा लिख रहा है, तो ये मौजू को हल्त नहीं करना चाहिए। जबकि हम आम मुसलमान किस किस्म के हो चुके हैं, शेर की बात होगी तो फर्ज दे देंगे नंबर के समय अल्लाह रसूल अहले बैत का जिक्र होगा, तब क्या कहा जाएगा कि ना बाबा है तो शेर की बात हुई, शेर जैसा भी हो देखना चाहिए कि शेर के तकाजों को पूरा कर रहा है तो अच्छा। अब अगर ये बात क्लियर हो गई, तसव्वुर करें कि जब मौला अमीरुल मोमिनीन से ये नहजुल बलागा में जो अरबी वगैरह के सुबह सवाली की है तो वहां पर तकरीबन ये 450 नंबर में जो कलमात किसार हैं वो मुफ्ती जाफर साहब में और बाज में जो है वो 454 में, कि मौला अमीरुल मोमिनीन से सवाल हुआ। अब ये याद रखें, इस तरह से अगर दुनिया के सामने बयान किया जाए कि ये हमारे इमाम हैं, उनसे सवाल हुआ وسئل عن اشعر الشعراء, कि मौला अमीरुल मोमिनीन से सवाल हुआ कि शायरों में से बेहतरीन शायर कौन है, क्या सवाल हुआ, शायरों में से बेहतरीन शायर कौन है। अब यहां पर मौला अमीरुल मोमिनीन ने वजाहत फरमाई कि शौरा मुख्तलिफ हवाले से गुफ्तगू करते हैं, मुख्तलिफ उनके तरीके होते हैं, अब जब तक तरीका क्लियर ना हो जाए तो नहीं कहा जा सकता कि इनमें से कौन सा बेहतर है। लेकिन अब वो फरमाते हैं इन गाना वाला बुद, लेकिन अब अगर ये जवाब देना ही है, यानी किस जाविये से, फकत शेर के जाविये से, मौजू को कोई डिस्कस नहीं कर रहा, वाइन काना वाला बुद, अब अगर जवाब देना ही है, किसका जवाब, अशअर व शौरा के, शौरा में से सबसे बेहतर शायर कौन है, तब यहां पर मौला अमीरुल मोमिनीन की वाकन जुर्रत और वाकन अदालत और वाकन सदाकत नमाया होती है। अब यहां पर इससे पहले के वो चीज बयान करें, एक शायर का जिक्र कर दें कि अरबों में एक मशहूर शायर था, उसका नाम था इमराउल कैस, एक सरदार का बेटा था, जवानी में गुमराह हो गया, बाप ने निकाल दिया था, फिर ये रोम वालों के पास भी गया, इधर उधर भी गया, मेरा आखिर ये एक कजिया ऐसा हुआ, उसके बाद उसको जहर भी दे दिया गया। ये इमराउल कैस एक अरबों का शायर है कि आज तक इस शायर के अशआर को अपना अरबी ग्रामर में बहुत ज्यादा हैसियत हासिल है,
लेकिन याद रखें इस शायर के अशआर अक्सर बेहुदा हैं, उरियान और फहाश, बेहुदा अशआर, नंगे अशआर। इस शायर का नाम है क्या? इमराउल कैस कैस। अब मुमकिन है बाज मोमिन को चीजें समझ में ना आए कि मौला अमीरुल मोमिनीन की वाकई फजीलत है, मुमकिन है कोई शायद तौहीन है। अब तसव्वुर करें कि अरबों में ये शायर है, मौला अमीरुल मोमिनीन से सवाल हो रहा है अशआर शौरा के बारे में। मौला अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि अगर ये देखा जाए कि किस किस्म के हैं क्या हैं तो अलग मौजू है, लेकिन अब अगर यही सवाल है अशआर शौरा व इनकाना व लाबुद, अब अगर जवाब देना ही है तो इमाम फरमाते हैं मलिकु जलील। मलिकु जलील की क्या तफसीर की है? इमराउल कैस। मौला फरमाते हैं अगर शायर की बात करनी है तो फिर तो बिला शक फन शेर में जो सबसे आगे वो ये इमराउल कैस है कि जो गुमराही का बादशाह है। ये जुर्रत है वाकई, ये जुर्रत है कि अगर तुम्हारा सवाल वाकई फन शेर के हिसाब से तो फिर ये आदमी, ये उरियान बातें करने वाला, यही गुमराही का बादशाह वाकई शेर के हवाले से माहिर है। हमसे सवाल किया जाता किसी दीनदार आदमी से तुम तो घबरा जाते कि इस शायर की हम तारीफ कर दें। यानी मिसाल के तौर पे 10 शायरियां बैठे हो, 100 सलाम नौए मरसिए वाले, और एक शायर जो है गाने वाला हो, और फर्ज करें कि वाकन जब अगर ये सवाल हो रहा है, आप पूछें अल्लाह के नजदीक कौन मुकद्दस से कहा जाएगा? ये नौए मरसिए वाले। आप कहें मौजू किसका अच्छा है तो कहा जाएगा ये नौए वाले। लेकिन अगर आप सवाल करें कि ये बताएं कि आप 5 जज अफराद बैठे हैं कि उर्दू शायरी में बेहतरीन रदीफ और काफिया और औजान के मुताबिक किसकी शायरी है, शायरी है, तो हम अक्सर दीनदार घबरा जाएंगे ये कहते हुए कि गाने वाले को कहेंगे इसकी शायरी अच्छी है। लेकिन मौला अमीरुल मोमिनीन ने जुर्रत से काम लिया और कहा वह इनका ना वला बुद फा मलिकु जलील, ये जलालत का बादशाह बेहतरीन शायर है। सलावत पढ़े बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब यहां से नतीजा निकलता है कि मौला अमीरुल मोमिनीन जो है जजमेंट में कितने क्लियर थे, जजमेंट में क्लियर थे बिल्कुल। तो तुमने सवाल किया है, मौजू का नहीं किया कि अल्लाह के बारे में किसके शायर हैं, रसूल अल्लाह के बारे में किसके शायर हैं। तुमने सवाल किया है फकत और फकत फकत के फन शेर में कौन आ गए, तो आपने जुर्रत के साथ नाम लिया। ये वाली जुर्रत अगर याद रखें दुनिया के सामने बयान की जाए तो लोग अश अश करेंगे कि ये अमीरुल मोमिनीन है, इतनी साफ बातें, इतने साफ नजरियात, इतनी जुर्रत एक इमाम और मासूम और नायब रसूल होने के बावजूद नाम ले रहे हैं मलिकु जलील का। ये जुर्रत याद रखें कि ये वाला कल्चर सिर्फ और सिर्फ अहले बैत से मिलता है, इसके अलावा कहीं से नहीं मिल सकता। ये नतीजा इस चीज का है कि आप मासूम थे, और ये नतीजा इस चीज का है कि आप इस दुनिया से पहले भी अशरफुल अंबिया के साथ थे, और आपके लिए अशरफुल अंबिया ने इरशाद फरमाया अना व अलीयुन मिन नूरिन वाहिद, मैं और अली एक नूर से हैं। अना व अलीयुन मिन शजरतिन वाहिदतिन व साइरुन नास मिन शजरिन शत्ता, मैं और अली एक शजर से हैं। और ये इश्तराक फकत यहां तक नहीं है, हत्ता नहजुल बलागा में एक और मौजू मिलता है कि जिसको अलबत्ता क्लियर करना चाहिए कि मौला अमीरुल मोमिनीन के बारे में एक तवज्जो है कि फकत ये जहर में आता है कि शायद मौला अमीरुल मोमिनीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। हाँ साथ थे, लेकिन याद रखें कि मौला अमीरुल मोमिनीन की विलादत हुई है कि कब, 30 आमुल फील को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हुई है हजरत खदीजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 25 आमुल फील को, 30 आमुल फील से 25 आमुल फील तक कोई बच्चा नहीं था। मौला अमीरुल मोमिनीन को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हजरत अबू तालिब से ले लिया था, याद रखिए। वो दुनिया से पहले जो ताल्लुक था वो अलग, जो दुनिया में रूहानी ताल्लुक था अलग, वो वसायत और इमामत और वजारत का मौजू बिल्कुल अलग, वो नफ्स रसूलुल्लाह का मौजू बिल्कुल अलग।
अब अगर फकत इस उन्वान से देखा जाए कि सात क्यों रखा था, तो याद रखें कि 5 साल गुजर चुके थे शादी को, बच्चा नहीं था, और उस वक्त हजरत खदीजा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अमीरुल मोमिनीन को ले लिया था। फिर मौला अमीरुल मोमिनीन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे, सोते थे, आप नहलाते थे, मौला अमीरुल मोमिनीन को धुलाते थे, खिलाते थे, पिलाते थे। ऐसा ताल्लुक किसी का भी नहीं था रसूल अल्लाह से। और हत्ता गारे हिरा में साथ थे, और इतना साथ थे, इतना साथ थे, इतना साथ थे कि ये रिवायत किसी और जगह नहीं है, खुद नहजुल बलागा में है कि मौला अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि जब रसूल अल्लाह पर वही नाजिल हुई और शैतान के चीख की आवाज मैंने सुनी और पूछा कि कैसी चीख है। अब ये चीख कोई सादी सी चीख नहीं थी जिस पर रसूल अल्लाह ने फरमाया, या अली इन्नका तस्मा मा अस्मा व तरा मा अरा, ए अली जो मैं सुनता हूं वो तुम सुनते हो, जो मैं देखता हूं वो तुम देखते हो। सलवात पढ़ने पर मोहम्मद आले मोहम्मद। तो कोई सादा मकाम नहीं था। इन सारे फजाइल को बयान किया जाता है किस लिए, ताकि हम साबित करें कि जिनके दामन से हम वाबस्ता हैं तो बिना वजह वाबस्ता नहीं है, कोई वजह है। और अगर किसी के दामन से वाबस्ता नहीं है तो बिना वजह कोई दुश्मनी नहीं है, कोई वजह है। जिनमें से कमतरीन वजह यह है, अहले बैत के अलावा बाकियों से हम दीन यूं नहीं लेते कि जो मकाम अहले बैत का है वो उनका नहीं है, जो मकाम अहले बैत का है वो उनका नहीं है। तो मौला के फजाइल बिला शक बयान करना जहां कुलूब मोमिनीन में सुरूर का सबब है, तो उससे ज्यादा यह सबब होना चाहिए मजहब हक्का के इस बात के लिए और इस्तदलाल के लिए, इस्तदलाल के लिए। कल हमने मिसाल दी कि बाज मोमिनीन ने हमारे मौलाना को इंग्लैंड में बड़ा तंग किया, ये फजाइल वो फजाइल। मैंने कहा फजाइल नहीं चाह रहे भाई आपसे, इनसे कहें कि गदीर के ऊपर आओ पूरा डिस्कशन करते हैं, ये भाग जाएंगे। आओ जितनी आयतें जितनी रिवायतें उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं, भाग जाएंगे। ये लिटरेली लोग नहीं है, ये फजाइल नहीं चाह रहे हैं, इन्हें मजा चाहिए। इनकी ये नियत नहीं है कि हम इतने मजबूत हो जाएं फजाइल में कि दुश्मनान अहले बैत का मुकाबला कर सकें, क्योंकि हमारे यहाँ मजलिस जो है उमूमन बार्ज़ माजरत उसकी हैसियत ऐसी कर दी गई है इंडिया पाकिस्तान में खुसूसन कि एक जहनी तफरी बना दी है, जहनी तफरी, मजा आए क्यूरियोसिटी के साथ सुनना कि जिसके बाद हम इस्तदलाल कर सकें, इस नियत से बैठना कि आकाश कल से मैं मौला अमीरुल मोमिनीन का दिफा करूं महफिलों में, आकाश में मजहब हक़ अहले बैत की तरवीज करूं महफिलों में, आकाश में अहले बैत अलैहिस्सलाम की तलवार बन जाऊं, आकाश में अहले बैत अलैहिस्सलाम की एक जबान बन जाऊं, आकाश में अहले बैत अलैहिस्सलाम की जानिब दावत देना बन जाऊं, ये वाली नियत शायद 1% की भी नहीं होती। यही वजह है कि तबलीग और दावत का सिलसिला हमारे यहां बहुत ज्यादा ज़ईफ हो गया है। मुआविया और यजीद के मानने वालों में जुर्रत है वो तबलीग कर रहे हैं, अहले बैत के मानने वालों को अगर कह दिया जाए मुबल्लिग हो तो कहते हैं नहीं नहीं हम तो मुबल्लिग नहीं है, क्योंकि उनके जहन में आता है कि तबलीग शायद बहुत बुरा काम है। यहां पर जुर्रत से कहना चाहिए हाँ हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के मुबल्लिग हैं। एक मशवरे के तौर पर एक चीज, क्योंकि हमें दुनिया से जाना है और बहुत सारे काम हमने अब तक देखे कि जो कर सके वो कर दिए, जो ना कर सके दूसरों से कह दिए, क्योंकि असल मौजू काम हो जाए। एक हमने तवज्जो दिलाई डॉक्टरेट वगैरह के बारे में, आप में से बाज़ अफराद जब अल्लाह सुबहाना व तआला तौफीक दे तो याद रखें कि अहम तरीन काम यह है कि शियत को इस वक्त जो है यूनिवर्सिटीज में पहुंचाया जाए, स्कॉलर्स तक पहुंचाया जाए, हमारी चेयर्स हों, और उसके बाद एक खास सिलसिला हो। एक मौजू जो पहले भी हमने बाज़ जगह डिस्कस किया, बाज़ उलमा से भी डिस्कस किया, कभी आप तसव्वुर कर सकते हैं कि इस पूरे अमेरिका में क्या वाकई सारे शियों ने मिलकर, मतलब ये प्रॉब्लम पाकिस्तान में भी है, खुद हमने करना चाहा, एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी को बनाना चाहा, वो कि अभी भी हमारी लाइब्रेरी अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छी है, बहुत सारे उलमा आते हैं इस्तफादा करते हैं,
खुद हत्ता अल्लामा तालिब जौहरी साहब हफ़ज़हुल्लाह ताला अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, वो हमेशा तारीफ करते हैं और आते हैं और कहते हैं कि वाकई आपने इतनी मुश्किलात में और इस उम्र में, क्योंकि ना हमारे परदादा ही किताबें, ना हमारे दादा ही किताबें, ना हमारे वालिद आलम-ए-दीन थे, जो है वो हमारी 20-22 साल के बाद जो हमने इल्म-ए-दीन शुरू किया उस वक्त से लेके अब तक है। लेकिन आप तसव्वुर करें, पूरे कराची में हमारे पास कोई ऐसी लाइब्रेरी नहीं है हम कह सकें कि ये हमारी लाइब्रेरी है या मुहक्किकीन आए काम करें। पिछले साल कुछ को हमने मशवरा दिया और ये अपनी जिंदगी के अहदाफ में से एक हदफ रखें। मुमकिन है बास कोई बातें लग रही होंगी, जो क्या बातें, ये बातें ये अहम है जिससे मौला अमीरुल मोमिनीन की इमामत फैलेगी। अपनी जिंदगी के अहदाफ में से एक हदफ रखें। अब एक काम तो ये कि जी शियों का बहुत बड़ा किताबखाना बने, ये काम जरा खर्चे वाला है। उससे ज्यादा आसान काम जो खुद हमारे जहन में, और पिछले साल इत्तेफाक से कुछ हमने इस पर वर्क भी किया कि अगर अल्लाह ने तौफीक दी तो यहां आके इस काम को अंजाम दें कि चंद खास यूनिवर्सिटीज में नहीं तो समथिंग इज बेटर देन नथिंग, एक यूनिवर्सिटी में चंद हजार शियों की अहम किताबें, अब अगर आप यहां रखेंगे तो पानी बिजली और गैस और हजार किस्म के प्रॉब्लम है। आसान तरीका क्या है कि ये किताबें खरीद के मोहरे लगाकर किसी यूनिवर्सिटी से बात कर कि ये हम आपको डोनेट कर रहे हैं कि ये पूरा एक पोर्शन हो शिया शिनासी के लिए। जब आखिर के मोमिन के दिल में आया अब तक कि इस वक्त अमेरिका में कितनी यूनिवर्सिटीज हैं, क्या उनमें कोई शिया फैकल्टी, शिया चेयर, उसके बाद कोई 10,000 या 20,000 या 30,000 किताबों की कोई ऐसी लाइब्रेरी है जिसे कहा जा सके कि ये वाकई मजहब हक अहले बैत की एक नुमाइंदगी करे ना। वजह क्या है कि इन मौजूदात पर डिस्कशन नहीं किया जाता, और जब कोई हम जैसा करता है तो लोग कहते हैं तो बतानी क्या बेवकूफी की बातें होगी। साल गुजश्ता खुद हमने कोशिश की, अब हमें नहीं मालूम जिंदगी कितनी है, लेकिन ये आप लोगों की जिम्मेदारी है कि इन मौजूदात को आगे डिस्कस करें और बढ़ाएं, क्योंकि अहले बैत की नुसरत के लिए काम करना है हर तरीके से। साल गुजश्ता हमने देखा, क्योंकि हमने पहले एक दफा इंग्लैंड में कोशिश की थी डॉक्टरेट की प्रोफेसर हार्वर्ड के जरिए से, कि जो एडमरा यूनिवर्सिटी के थे और उन्होंने शियत को कबूल किया था, लेकिन उनका इंतकाल हो गया, 9/11 के धमाकों का सिलसिला हो गया, वीजे के प्रॉब्लम हो गए, वरना हमारा हदफ था कि यूनिवर्सिटियों तक शियत को लेके जाया जाए। अब जाहिर उम्र भी बढ़ गई, मुश्किलात भी हो गई और मसाइल भी हो गए। साले गुजश्ता एक काम हमने सोचा, एक दो नौजवानों से गुफ्तगू भी हुई कि जो यहाँ के कवानीन को जानते हैं, कि एक ऐसी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाए कि अब हम जाहिर है बगैर डॉक्टरेट के शियत पे जाके लेक्चर तो नहीं दे सकते, लेकिन ये काम शुरू हो सकता है कि जितने भी अफराद इस वक्त अमेरिका में शियत पर रिसर्च कर रहे हैं उनको एक फ्री ऑफर दी जाए कि जिसको अपने थीसिस के लिए, जिस काम के लिए भी, या कोई भी हमसे काम लेना हो किसी भी किस्म का शियत पे थीसिस लिखने के लिए, हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको काम करके देंगे, या जो भी आप में से हमसे चाहेगा लेक्चर, कोई लड़की हो कोई लड़का हो, तो आपके शहर में हम आके समझाएंगे, ताकि जो आप थीसिस लिखें, नतीजा इसका क्या होगा, थीसिस वो लिखेगा, कमाएगा वो, लेकिन थीसिस के दौरान जो टेढ़ापन आना था उसकी जहालत की वजह से, वो हमारी या किसी और की गुफ्तगू की वजह से खत्म हो जाएगा। नतीजा ये होगा कि अगला मरहला ये होगा के सही शियत और सही मकतब अहले बैत, सही मजहब अहले बैत कि जिसके लिए इमाम हुसैन ने अपना सर दिया, वो दुनिया तक पहुंचेगा। सलवात पढ़े बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो मौला अमीरुल मोमिनीन के फजाइल को पहुंचाना है और हर शख्स के सामने फजाइल को पहुंचाना है, ये देखते हुए कि इसका मजहब क्या है, इसका मकतब क्या है, इसका बेस क्या है, इसकी हैसियत क्या है, आया ये फजाइल को कबूल करेगा भी या नहीं करेगा। फारसी की मजलिस में भी हमने एक मिसाल दी कि मोमिनीन की तवज्जो दिलाएं, आयतुल्लाह रुज़मा बुरुजर्दी की वेबसाइट पर जाएं तो आयतुल्लाह रुज़मा बुरुजर्दी ने एक अपना कॉन्टेक्ट रखा हुआ था किससे, आइंस्टाइन से, और आइंस्टाइन को बाज रिवायतें भेजते थे, और आइंस्टाइन ने एक आखिर में जो एक मकाला लिखा है उसमें बकायदा उसने इकरार किया कि बेहतरीन रिवायतें पुरमग़्ज़ मजहब हक अहले बैत में हैं। लेकिन आगा बुरुजर्दी ने रिवायतें सेलेक्ट की तो आइंस्टाइन को कौन सी रिवायत भेजेंगे, भेजेंगे सर का मसा कैसे हो, उसका क्या ताल्लुक सर के मसे से। ये एक मोमिन को समझना है किसको क्या देना है। आइंस्टाइन को आयतुल्लाह रुज़मा बेहजत ने रिवायत भेजी, कौन सी भेजी, खुसूसन एक रिवायत कि जिसको देखकर खुद आइंस्टाइन हिल गया, वो रिवायत थी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे तशरीफ ले जा रहे थे तो जब आप उठे तो आपका दामन एक
बर्तन से टकराया, पानी गिरना शुरू हुआ, और जब आप मेराज से वापस आए तो पानी गिर रहा था। यहां पर जो बेहतरीन मौजू था उसके लिए, जिसपे वो हिल के रह गया कि वाकई में ये क्या रिवायत है, क्योंकि उसका खास एक मौजू खुद टाइम भी था कि यहां का और वहां के टाइम में फर्क। अब आप तसव्वुर करें कि बहुत सारे ऐसे मौजूआत हैं कि जो जाके खुसूसन जो सोशल साइंसेज वगैरह है, अदल है, इंसाफ है, विमेन राइट, ये वो, कि जिसमें हमारी जाने से वो नुमाइंदगी नहीं है। ये मजलूमियत है आइम्मा की कि वो चीजें दे गए, हम आगे बढ़ाने को तैयार नहीं है। तो मौला अमीरुल मोमिनीन और बाकी आइम्मा के फजाइल को हमें आगे बढ़ाना है, इंतहाई सिस्टमेटिकली तरीके से बढ़ाना है, बड़ी दिक्कत करनी है, किस आदमी से, किस कौम से, किस फर्द से, किस तरह से बात करें कि जिसके बाद उसको एक शौक सा लगे और उसके बाद कहे कि ये है तुम्हारे इमाम। और जब वो ये कायल हो जाए कि ये है तुम्हारे इमाम, तो फिर अगला मरहला आता है कि देखो इनकी बात से अंदाजा लगाओ और यही है वाकई जमीन पे खुदा की हुज्जत, यही है जमीन पे खुदा की हुज्जत। लेकिन हर शख्स को दावत देनी होगी अलग तरीके से, हर शख्स को अलग तरीके से, किसी के सामने रहमत का जलवा दिखाना है। किसी को बताने राइट्स क्या है, किसी को कुछ बताना है। ये सारा जो हमने मौजू डिस्कस किया, याद रखें ये फजाइल अहले बैत के दायरे में आता है, ये सब फजाइल अहले बैत के दायरे में आता है, इसको कोई ना समझे कोई और मौजू है। ये तरीका है अहले बैत की जानिब दावत देने का, क्योंकि सबसे अहम तरीन काम इस गैबत के जमाने में ये है कि आइम्मा के चाहने वालों और मानने वालों की तादाद में इजाफा किया जाए, और सबसे बदतरीन काम यह है कि आइम्मा के चाहने वालों की और मानने वालों की तादाद में कमी की जाए या उनके दुश्मनों में इजाफा किया जाए, कि जो बाज़ जगह हमारे यहां हो रहा है काम, कि आम इंसान की कंफ्यूजन को दूर नहीं करते बल्कि ऐसी गुफ्तगू करते हैं कि वो और ज्यादा हमारा दुश्मन हो जाता है। बस ये वो दीन और मजहब और मकतब है कि जिसके लिए आइम्मा ने अपने आप को कुर्बान किया। आज की तारीख हमारे इंडिया में, पाकिस्तान में और इराक में और बाज़ मुख्तलिफ इलाकों में हजरत ओनो मोहम्मद से वाबस्ता है। एक मौजू की जानिब हमने तवज्जो दिलाई थी कि सबसे ज्यादा शहदा खानदान हजरत अकील से थे, और इसी तरह से कुछ शौदा खानदान हजरत जाफर तैयार से। तो कुछ नामों की तिलावत करते हैं, वो कि ये उमूमन ऐसा नहीं होता, लेकिन हम इस बात को बहुत ही वाजे करते हैं कि बास काम करने पड़ते हैं ताकि इन नामों को कोई भूले नहीं और तदरीजन इन नामों का जिक्र हो। हजरत अकील के खानदान में से जो सफे अव्वल के थे वो हजरत मुस्लिम इब्न अकील थे, और जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के साथ साथ नाम लिया जा सकता है कि मौला अमीरुल मोमिनीन से रिश्ते में बराबर थे, और भाई भी रिश्ते में बराबर थे। एक और भी थे जो रिश्ते में बराबर थे, वो थे जनाब अब्दुर्रहमान इब्ने अकील। अब्दुर्रहमान इब्ने अकील मौला अमीरुल मोमिनीन की एक साहबजादी सफिया बिनत अली के शोहर थे, ये भी करबला में शहीद हुए। और सफिया बिनत अली के दो बच्चे जब खैमों पे हमला किया गया तो उस वक्त शहीद हुए। तो जनाब मुस्लिम इब्न अकील के एक अहम तरीन भाई के जो रिश्ते में मौला अमीरुल मोमिनीन इमाम हुसैन के बिल्कुल करीब थे, क्योंकि बाज भाई फकत चचाजाद भाई थे इमाम हुसैन के, लेकिन जनाब मुस्लिम इब्न अकील बहनोई भी थे। इसी तरीके से जनाब अब्दुर्रहमान इब्न अकील के जो हजरत सफिया बिनत मौला अमीरुल मोमिनीन के शौहर थे, इसी तरह से जाफर इब्न अकील और अली इब्न अकील, अब्दुल्ला अकबर इब्न अकील, अब्दुल्ला असगर इब्न अकील, मूसा इब्न अकील और ओन इब्न अकील, ये वो फरजंदान हजरत अकील है कि जो करबला में शहीद हुए। फिर जनाब मुस्लिम इब्न अकील के एक फरजंद थे जनाब अब्दुल्ला के जो बेटे थे हजरत रुकैया के और नवासे थे मौला अमीरुल मोमिनीन के, वो करबला में शहीद हुए।
इसी तरह से मोहम्मद इब्ने मुस्लिम ये एक और जोजा से थे, ये करबला में शहीद हुए। मोहम्मद और इब्राहिम ये वाकई करबला के बाद जब बच्चे खोए तो ये उनमें खो गए थे, ये ज्यादा मशहूर कौल है। और एक कौल ये है कि ये हजरत मुस्लिम के साथ कूफे में थे, लेकिन ज्यादा मशहूर कौल ये है कि जब असर आशूर हमला हुआ और इसी कौल को नकल किया है शेख सदूक ने, तो बच्चे खो गए थे। उन दो बच्चों के नाम थे मोहम्मद और इब्राहिम, के जो तिफलान मुस्लिम कहलाते हैं और बाद में कत्ल किए गए। इसी तरह से एक इब्राहिम थे और एक मूसा इब्ने अकील थे और एक दुख्तर थी जिनका हमने पहले जिक्र किया, आतिका। ये थे हजरत मुस्लिम इब्ने अकील की नस्ल से। फिर जनाब अहमद इब्ने मुस्लिम इब्ने अकील और इसी तरह से मोहम्मद इब्ने अबी सईद अकील। ये मोहम्मद इब्ने अबी सईद अकील ये कमसिन बच्चा था हजरत अकील के फरजंद अबी सईद का बेटा, कि जिनका नाम था मोहम्मद। और आम तौर पे मखातिर में इनके बारे में लिखा जाता है गुलामुन खरजा मिन खैमा, वो नौजवान जो खैमे से निकला शहादत इमाम हुसैन के बाद, इंतहाई घबराहट के आलम में था, एक वार किया और ये बच्चा वहीं पर शहीद हो गया। इस बच्चे का नाम था कि बाद में इंशाल्लाह जिक्र होगा, लेकिन इस वक्त हमारा हदफ ये था कि इनका एक हल्का सा जिक्र हो, कि जो बिला शक जरूरी है, लेकिन क्योंकि आज का दिन मंसूब है हजरत ओन मोहम्मद से, तो इस जाने तवज्जो दिलाएं कि हजरत जैनब के चार बेटे थे मोहम्मद, अली, ओन और अब्बास, और एक साहबजादी थी जिनका नाम था उम्मे कुलसूम। उम्मे कुलसूम के शोहर थे कासिम इब्ने मोहम्मद इब्ने जाफर तैयार, यानी हजरत जैनब के शोहर अब्दुल्ला के भाई मोहम्मद के बेटे, या बालफाज दीगर हजरत जैनब की बेटी उम्मे कुलसूम का निकाह हुआ था चचाजाद भाई से। दो बेटे हजरत जैनब के करबला में शहीद हुए, ओन और मोहम्मद। अब्बास का फिर तारीख में इतना जिक्र नहीं मिलता और बाज जगह मिलता है कि उनकी नस्ल नहीं चली, और एक बेटे के जिनका जिक्र इल्म अंसाब में है उनसे नस्ल चली हजरत जैनब की, और उस बेटे को तारीख में कहा जाता है अली जैनबी। जनाब जाफर तैयार के एक और बेटे करबला में थे, यानी एक ही बेटे करबला में थे, क्योंकि जनाब जाफर तैयार के तीन बेटे थे अब्दुल्ला, ओन, मोहम्मद। ओन का इंतकाल हो गया, उनके साहबजादे करबला में थे जो जनाब जैनब के दामाद थे। अब्दुल्ला मदीने में रहे क्योंकि उनको बिनाई का प्रॉब्लम था, और मौला अमीरुल मोमिनीन के एक दामाद, और इसी वजह से हमने गुफ्तगू तबील की, और वो शोहर थे हजरत उम्मे कुलसूम के। जनाब जाफर तैयार के एक बेटे की शादी हजरत जैनब से हुई और एक बेटे यानी ओन की शादी हजरत उम्मे कुलसूम से हुई। 7 हिजरी को जब फतेह मक्का के बाद हजरत जाफर तैयार आए तो ये ओन बहुत ही कम सिन थे, तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि शायद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सिन मुबारक के आसपास के थे, कुछ छोटे थे या बराबर थे। इनसे निकाह हुआ हजरत उम्मे कुलसूम का। हजरत उम्मे कुलसूम अपने शोहर ओन के साथ करबला में थी। बस जब जिक्र हो जनाब ओन और मोहम्मद का तो जाने तवज्जो रहे, करबला में चार ओन थे, ओन बिन अब्दुल्ला यानी हजरत जैनब के फरजंद, ओन बिन अली इब्न अबी तालिब यानी मौला अमीरुल मोमिनीन के एक फरजंद, ओन बिन जाफर तैयार यानी जाफर तैयार के फरजंद यानी हजरत उम्मे कुलसूम के शोहर, और ओन बिन अकील यानी खुद अकील के बेटे। जनाब जैनब की मोहब्बत के बारे में तवज्जो रहे कि जब जनाब अब्दुल्ला के पैगाम आया तो हजरत जैनब ने, मौला अमीरुल मोमिनीन जब पैगाम लाए कि जैनब अब्दुल्ला का निकाह, अब्दुल्ला का पैगाम आया है, तो हजरत जैनब सलामुल्लाह अलैहा ने एक शर्त लगाई, और हजरत जैनब ने शर्त लगाई, और यहां पर एक बात वाज़ह रहे कि मौला अमीरुल मोमिनीन खलीफतुर रसूल हैं, कायनात की सबसे अजीम हस्ती हैं, लेकिन जब वालिद हैं तो फिर शरीयत पर अमल करना है, और शरीयत के अहकाम में से हुक्म यह है कि बेटी की शादी के लिए बेटी से इजाजत लेनी है।
लिहाजा इजाजत लेने के लिए आए कि अब्दुल्ला का पैगाम है तुम्हारे लिए, क्या तुम तैयार हो? तो हजरत ज़ैनब सलावातुल्लाह वस्सलामु अलैहा ने शर्त लगाई और शर्त यह थी कि अब्दुल्ला से मैं निकाह के लिए सूरत में तैयार हूं और शर्त यह है मेरी कि जब भी मेरा भाई हुसैन मदीने से बाहर जाएगा तो मैं उसके साथ हूं। अगर अब्दुल्ला को यह शर्त कबूल है तो मुझे निकाह कबूल है। यहां से हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने यह शर्त लगाई। अब एक मुख्तसर सा वाकया बयान हो, गो के वक्त हो गया, लेकिन क्योंकि मजलूमियत हजरत ज़ैनब का एक जलवा है हजरत उम्मे कुलसूम यानी बेटी की बेबगी। हजरत उम्मे कुलसूम यानी हजरत अब्दुल्ला और हजरत ज़ैनब की साहबजादी, इनका रिश्ता आया मरवान लेकर जनाब अब्दुल्ला के पास किसके लिए? यह माविया का पैगाम लाया यजीद के लिए। जनाब अब्दुल्ला ने कहा कि मेरे बच्चों का इख्तियार मेरे हाथ में नहीं है, हुसैन के हाथ में। माविया ने वहां से पैगाम दिया कि तुम्हारा जितना कर्जा है उसे मैं अदा करूंगा। और जो मुश्किलात हैं उन्हें हल करूंगा और जो हमारा इख्तलाफ है वो खत्म हो जाएगा। इमाम हुसैन के पास आया मरवान, इमाम हुसैन सलाम ने फरमाया कि हमारे घर के अफराद बड़े जमा होंगे, उस वक्त जवाब दूंगा। अब एक वक्त आया कि बनी हाशिम के और अफराद भी जमा हुए कि जिनमें सबसे मुकद्दम खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे, और जब यह पैगाम उनके सामने रखा कि मुआविया ने कहा है कि कर्जा माफ कर दूंगा, मुश्किलात को हल करूंगा और जो इख्तलाफ खत्म हो जाए, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यह इख्तलाफ खानदानी नहीं है, ये अल्लाह के लिए। और हम में से कौन ऐसी पहली लड़की थी बनी हाशिम ने में से कि जिसका निकाह हुआ हो कर्ज अदा करने के लिए? तो पहली वो थी तो दूसरी उम्मे कुलसूम होगी। ये कह के मना किया और फिर इमाम हुसैन के मशवरे से निकाह हुआ कासिम इब्ने मोहम्मद इब्ने जाफर तैयार से, यानी हजरत अब्दुल्ला के भाई मोहम्मद, यानी हजरत जैनब के शोहर के भाई जैनब मोहम्मद के बेटे से। और इन कासिम इब्ने मोहम्मद की फजीलतें बयान हुई हैं कि ये हमेशा इमाम हुसैन के साथ होते थे। ये कासिम इब्ने हसन है वो अलग, ये कासिम इब्ने मोहम्मद इब्ने जाफर तैयार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हमेशा साथ रहते थे। और एक फजीलत यह है कि हजरत उम्मे कुलसूम के लिए इंतखाब किया हजरत कासिम इब्ने मोहम्मद का। अब जाहिर है इजाजत वगैरह का जो मसला रहा होगा वो रहा बिल्कुल, और साथ में कहा कि कासिम इब्ने मोहम्मद का महर हुसैन इब्ने अली पर है। महर अदा किया कासिम इब्ने मोहम्मद इब्ने जाफर तैयार का इमाम हुसैन ने। तो इस जानिब तवज्जो रहे, गो के जरा सा वक्त ज्यादा हो गया, लेकिन हमारी ख्वाहिश हमेशा ये रहती है कि हजरत ज़ैनब की मजलूमियत का ये पहलू के जो हमारे माशरे में 100% छुपा हुआ है जरा सा नमूदार हो कि हजरत ज़ैनब ने अपने बेटों को भी कुर्बान किया तो साथ में अपनी बेटी को असीर भी करवाया, तो साथ में अपनी बेटी की बेबगी को भी देखा, उनके बेटे भी करबला के मैदान में कत्ल हुए तो दामाद भी कत्ल हुआ। अजरकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि असहाब और अंसार खत्म होने लगे। शब आशूर ज़ैनब की अजब कैफियत थी, लेकिन ये ज़ैनब भाई की मोहब्बत में इस तरह से गर्क थी कि रिवायात में नकल हुआ कि जब इमाम हुसैन जनाब ज़ैनब की निगाहों के सामने होते थे तो काम कोई भी हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अंजाम दे रही हों लेकिन निगाहें इमाम हुसैन की जानिब होती थी। उम्र गुजर गई लेकिन जनाब ज़ैनब की तशनगी कभी खत्म ना हुई, भाई के दीदार से कभी सिराब ना हो पाई।
अब इस जानिब तवज्जो रहे कि जवानी की मोहब्बत अलग होती है। 24-25 साल का भाई हो, 20-21 साल की बहन हो, ये मोहब्बत अलग होती है। लेकिन जैसे ही उम्र गुजरती है, फैमिलियां बन जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, तो याद रखें कि वो जवानी वाली मोहब्बत नहीं रहती। लेकिन जनाब ज़ैनब को अपने भाई हसन से और हुसैन से, हजरत उम्मे कुलसुम को अपने भाई हसन और हुसैन से ऐसी मोहब्बत थी कि ये रोज बरोज बढ़ रही थी, क्योंकि ये मोहब्बत फकत भाइयों से नहीं थी, बल्कि ये मोहब्बत जमाने के इमाम से थी। एक वक्त आया कि जनाब ज़ैनब शबे आशूर बच्चों को तैयार कर रही हैं, बच्चों को नसीहतें कर रही हैं, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा मामू जान दे दे और तुम दुनिया में जिंदा रहो। हाँ मोमिनों, एक वक्त आया कि इमाम हुसैन के असहाब भी दुनिया से रुखसत हो गए, अंसार भी दुनिया से रुखसत हो गए। एक वक्त आया कि भाई भी दुनिया से रुखसत हो गए, भतीजे भी दुनिया से रुखसत हो गए। एक वक्त आया कि भांजे भी दुनिया से रुखसत हो गए। मकातिल में यह बयान हुआ कि जब भी इमाम हुसैन लाशें उठाने जाते थे तो जनाब ज़ैनब इमाम हुसैन की मदद फरमाती थी। रिवायात में नकल हुआ, जब जनाब अली अकबर का जनाजा आ रहा था तो जनाब ज़ैनब के गिरिए की आवाजें बुलंद हुई, इब्नी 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 कह के खैमे से बाहर निकली। लेकिन जब औनो मोहम्मद के जनाजे आए, लेकिन जब औनो मोहम्मद के वो जनाजे आए कि जिनमें जा बजा कहीं तीरों के हमले के तीरों के निशान थे, कहीं तलवारों के हमलों के निशान थे, जब ये दो जनाजे आए तो इनका भी तो कुछ वजन होगा। इन जनाजों को भी उठाना मुश्किल था, इन जनाजों को भी हुसैन ने उठाया, लेकिन इन जनाजों के इस्तकबाल के लिए, इन जनाजों को उठाने में मदद के लिए जनाबे ज़ैनब खैमे से बाहर ना निकली, बल्कि अपने खैमे में थी, सजदे इलाही में मसरूफ थी कि या अल्लाह मेरी इस कुर्बानी को कबूल फरमा। बाज साहिबान मकातिल फरमाते हैं कि शायद जनाब ज़ैनब इस वजह से खैमे से बाहर ना निकली, हर जनाजे के लिए तो निकली कि भाई की मदद करूं, कभी भाई की कमर टूट गई, अरे भाई के साथ जनाजे उठवाऊं, भाई के हाथ कलम हो गए, अरे भाई कैसे जनाजे उठाएगा, भाई की बिनाई चली गई, अरे भाई के साथ जनाजा उठाऊं। लेकिन जब ओनो मोहम्मद के जनाजे का वक्त आया तो शायद जनाब ज़ैनब इस वजह से खैमे से बाहर ना निकली, कहीं ऐसा ना हो कि बेटों के जनाजे पे मां को देख के हुसैन की निगाह झुक जाए। मातम हुसैन,